पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था मेरी एसी में प्रॉब्लम आ रही थी, इसलिए वाईफाई वाला गोदरेज एसी बिल्कुल भी ना ले। तो मैं कंप्लेंट डाल देता हूँ और गोदरेज की टीम से टेक्नीशियन आ जाता है और वाईफाई पीसीबी कुछ इस तरह से चेंज करता है, आप देख सकते हो वीडियो में। फिर भी 2-3 दिन बाद अगेन वही प्रॉब्लम आने लग जाती है और ये प्रॉब्लम स्टार्टिंग से होती है जब से मैंने एसी परचेज किया। तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं मैं सीरियल नंबर लगाकर वाईफाई कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। आपके सामने सीरियल नंबर लगा देता हूँ और स्कैनर में स्कैन कर देता हूँ जो एसी के बाहर लगा हुआ होता है। फिर भी अगेन वही प्रॉब्लम आती है, मॉड्यूल नॉट फाउंड करके वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा होता है।